بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقر وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا محترم حضرات آج کی تراویح میں اللہ کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے ہم نے سورہ کہف کا بقیہ حصہ اور سورہ مریم مکمل اور پھر سورہ طٰہٰ مکمل سماعت کیا ہے اللہ تعالی ہمارے اس سننے کو قبول فرمائے قرآن پاک کی برکت سے ہمیں محظوظ کرے اللہ تعالی ہم سب کے لیے قرآن پاک کے اس سننے کو ذریعہ نجات بنا دے آج کے درس میں سورہ مریم کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کی جائیں گی ابتدائی تین رکوع مکمل اور چوتھے رکوع میں بھی کچھ حصہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مخصوص بندوں کا تذکرہ کیا ہے انبیاء کرام صلوات اللہ علیہم والتسلیم کا تذکرہ کیا ہے پہلے رکوع میں حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والتسلیم کا تذکرہ کیا ہے جو بیت المقدس کے بڑے ذمہ دار تھے اور انبیاء بنی اسرائیل میں سے ایک تھے لیکن لمبی عمر گزر جانے کے باوجود بھی ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں تھی ان کی بیوی جوانی ہی سے بانجھ تھی اور وہ خود اب بڑھاپے کو پہنچ گئے تھے سارے بال سفید ہو گئے تھے ہڈیوں کا گودا خشک ہو گیا تھا لیکن جب انہوں نے مریم علیہ السلام کے محراب میں ان کے حجرے میں دیکھا کہ بغیر موسم کے پھل اللہ تعالیٰ انہیں عنایت فرما رہا ہے تو ان کے دل میں بھی خواہش ہوئی وہ پریشان تھے کہ اولاد بنی اسرائیل کا کیا ہوگا اپنے بعد وہ کسی کے بارے میں بھروسہ نہیں کر سکتے تھے کہ جو ان کی رہنمائی کرے تو جب انہوں نے یہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ بے موسم کے پھل دینے پر قادر ہے ایسے ہی عمر گزر جانے کے بعد اولاد دینے پر بھی قادر ہے بے عمر اولاد دینے پر قادر ہے اسی لیے انہوں نے چپکے چپکے دعا کی اور چپکے چپکے دعا دو وجہ سے کر رہے تھے ایک تو اس لیے کہ چپکے چپکے جب آدمی دعا کرتا ہے تو اس میں عاجزی تضرع زیادہ ہوتی ہے اور دوسرے چپکے چپکے اس لیے دعا کر رہے تھے کہ اگر لوگ سنیں گے تو یہ کہیں گے کہ بوڑھا اس عمر میں اولاد کی خواہش
इसलिए चुपके चुपके दुआ कर रहे थे। बहरहाल उन्होंने अपने रब से दुआ की और अल्लाह ताला ने दुआ सुन ली। उन्होंने खुद ही कहा, वलम अकुम बि दुआइका रब्बी शकिया, अल्लाह गरचे मेरी बीवी बाँझ है, गरचे मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, लेकिन फिर भी मैं दुआ करके तुझसे कभी नामुराद और मायूस नहीं रहा, इसलिए तुझसे ये इल्तिजा है कि मुझे औलाद अता फरमा दे। इसमें हम अहले ईमान के लिए सबक है कि हालात कैसे भी जांगुसल हूँ, कैसे भी परेशान कुन हूँ, कैसे ही इस्तरारी हूँ, मोमिन उम्मीद का दामन हाथ से ना छोड़े। मोमिन अल्लाह ताला से दुआ करता रहे, उस मुश्किल में भी आसानी के लिए तमन्ना करता रहे। आज जबकि हालात ख़ास तौर से हिंदुस्तान के हालात उम्मते मुस्लिमा के लिए इंतहाई नागुफ्ता बे हैं, हमारे लिए ये जिम्मेदारी बनती है कि हम तमाम मौाक़े पर अल्लाह ताला से दुआ करें और उसकी ज़ात से बाइद नहीं कि वो मगलूब को गालिब कर दे और गालिब को मगलूब कर दे। तारीख़ ने ऐसी बेशुमार मिसालें देखी हैं और इस्लामी तारीख में भी ऐसे बेशुमार वाक़ियात मौजूद हैं। अल्लाह ताला से वो दुआ करें। चुनांचे अल्लाह ताला ने उनकी दुआ सुन ली और उन्हें कहा कि हम तुम्हें औलाद दे रहे हैं। औलाद ही नहीं, नाम भी रख दिया अल्लाह ने, कहा उसका नाम यहया होगा और इस नाम का इससे पहले कोई बच्चा गुजरा नहीं है। आज लोगों को ये बड़ी ख्वाहिश होती है कि हम अपने बच्चों का ऐसा नाम रखें कि उससे पहले कोई नाम ना हो, भले वो आड़ा तिरछा नाम हो, लेकिन ऐसा नाम रखें हम कि वो नया नाम हो। साहब कुरान पाक उठाया 30वां पारा और उसमें निकल आया मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, क्या नाम रख दिया, मिन शर्री। हाँ कोई ऐसा नाम नहीं। वहदैनाहु नजदैन, क्या नाम रख दिया, हुन्नज। ये कोई बात हुई? अरे नाम वो रखो जो अच्छे हों। अब्दुल्ला, अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ अब जोड़ करके रखो, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नाम हैं वो जोड़ करके रखो। ऐसी बच्चियों के नाम आयशा, फातिमा, सिद्दीक़ा, सादिका, हफ्सा, सफिया, जोहिरिया रखो। मंतशा, मंतशा क्या नाम, हाँ क्या माना हुआ मंतशा का। तो ऐसे ही नाम बिला वजह इस तरह के नाम रखते हैं लोग, सोचना चाहिए, नामों का भी असर होता है। लेकिन जब फैशनेबल नाम रखोगे तो आगे चल के बच्ची फैशनेबल नहीं होगी तो क्या होगी, बच्चा फैशनेबल नहीं होगा तो क्या होगा। जब उसकी तरबियत ही शुरू से नहीं अच्छी हुई, उसका नाम शुरू से नहीं अच्छा रखा गया, यही सब हरकत होगी। तो अल्लाह ने फरमाया कि हमने उसका नाम यहया रख दिया है। अब उनको, उन्होंने कहा साहब, ज़करिया अलैहिस्सलाम को एक तो अभी मांग रहे थे, अब जब मिल गया तो हैरत हुई, अल्लाह बच्चा कैसे होगा, बीवी बाँझ है, मैं बूढ़ा हो गया। कहा ऐसे ही, फरिश्तों ने कहा यहाँ अल्लाह ताला तुम्हें बच्चा देगा, तुम भी कभी इस हाल में थे कि कुछ भी नहीं थे, अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, उसकी कुदरत कामिला से कुछ बाइद नहीं। और फिर उन्होंने निशानी पूछा कि उसकी निशानी क्या है, कहा उसकी निशानी यह है कि तुम भले चंगे और तंदुरुस्त रहोगे, बोलने की सकत और सलाहियत होगी लेकिन बोल नहीं पाओगे, और 3 दिन तक तुम्हारे साथ ऐसा गुजरेगा, जब समझ लो 3 दिन तक तुम नहीं बोल सके तो समझ लो कि अमल करार पा गया है और अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हें बच्चे के लिए सामान कर दिया है। और फिर बच्चे की विलादत हुई, अल्लाह ताला ने यहया को ख़िताब किया, या यहया खुज़िल किताब बिकुवा, यहया बच्चे ही थे, छोटे ही थे, कहा किताब को मजबूती से थाम लो, ज़्यादा इम्कान है कि वो तौरात ही है, या ये कि इसका इम्कान है कि अल्लाह ने उन्हें कोई किताब दी, और कहा उसे मजबूती से थाम लो, उस पर मजबूती से अमल करो। और हमने उन्हें बचपने में ही दानाई, हिकमत, नबूवत, हुक्म में सब शामिल है दे दिया। और उन्होंने ये कहा कि मैं बाबरकत हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे खुसूसी शफ़क़त अता फरमाया है, मैं अपने वालिदैन का फरमा बरदार हूँ, अल्लाह ने मुझे कभी नामुराद नहीं पैदा किया। और फिर उसके दूसरे रुकू में मरियम अलैह सलात व तस्लीम का जिक्र है। मैंने ये बताया था कि इंसान 4 मरहलों में है। पहला मरहला ये है कि आदम अलैहिस्सलाम उनके ना कोई माँ है ना बाप है, हव्वा अलैहिस्सलाम की माँ नहीं है, आदम की पिछली से बने, ईसा अलैहिस्सलात व तस्लीम के बाप नहीं है, सिर्फ माँ से, बकिया तमाम इंसान एक माँ बाप से हैं। तो मरियम अलैहिस्सलाम जिनका तस्किरा सूरह आले इमरान में गुजरा,
मैंने बताया था कि उनकी माँ ने नज़र मानी थी कि अल्लाह मेरे यहाँ हमल में जो होगा मैं उसे मस्जिद अक्सा के लिए वक्फ करूँगी, वो वहाँ खादिम होगा, तेरे घर की खिदमत करेगा। उन्हें यकीन था कि बच्चा होगा, लेकिन जब बच्ची हुई तो उन्होंने कहा अल्लाह ये तो बच्ची है, जबकि अल्लाह को मालूम था फिर ये कि बच्ची बच्चे जैसे नहीं हो सकती, लेकिन चूँकि नज़र मानी थी इसलिए उन्होंने अपनी नज़र पूरी कर दी और मरियम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ज़करिया अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के किफ़ालत में पलने बढ़ने लगी। और फिर वो वलिया थी, वो नबिया नहीं थी, वलिया थी, इसीलिए उन पर करामात का ज़ुहूर हुआ कि अल्लाह ताला ने अपने फ़ज़ल ख़ास से उन पर जो है बेमौसम फल उन्हें दिए और जो है इबादत रियाजत में लग गई। फिर एक मरहला आया कि अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा और कहा जाओ रूह फूंक दो, चुनांचे उनके गरीबान में जिब्राइल अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने फूंक मारी और इस तरह से वो हामिला हो गई। ये समझिए अल्लाह का अजीम मौजज़ा है, वो हामिला हो गई और जहाँ वो रहती थी वहाँ से घबरा करके निकल भागी जिस कमरे में रहती थी। तो अब जब हामिला हो गई और विलादत का वक्त करीब आ गया, फ़ाजा अल मखाज़ इला जिदा नखला क़ालत या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुंतु नस्यम मंसिया। दर्द ज़ेहन जब लायक हुआ तो वहाँ से भागी वो और कहा काश कि मैं मर गई होती, काश कि मैं भुला दी जाती और ये सब ना होता। फ़नादाहा मिन तहतिहा अल्लाह तहज़िनी क़द जअल रब्बुका तहतिका सरिया, अल्लाह ने पुकारा घबराओ नहीं, ये तुम्हारे नीचे से चश्मा जारी कर दिया गया है और ये दरख्त है, इसे हिलाओ, इससे ताज़ा खजूर मिलेंगे, इसे खाओ और पानी ताज़ा पानी पियो। इससे पता चलता है कि दर्द ज़ेह में और विलादत के अय्याम में खजूर इंतहाई मुफीद है और ताज़ा पानी इंतहाई मुफीद, खजूर ख़ास तौर से। बहरहाल अब विलादत हो गई, परेशान हो गई, अब क्या होगा, लोग पूछेंगे, अल्लाह ने उसका नुस्खा भी बता दिया। फ़ैम्मा तरैन्ना मिनल बशर अहदन फ़क़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमा फ़लन उकल्लिमा अल्यौमा इंसिया। वो जब अपने कौम में बच्चे को लेकर के आईं, ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर के आईं, तो अल्लाह ने बता दिया, लोग पूछना शुरू कर देंगे ईसा कैसे, हाँ माँ कान अबू की मरा सऊ उमा कानत उम्मू की बगिया, ना तो तेरा बाप बदकार था ना तेरी माँ जानिया थी, ये कैसे, तेरी शादी तो अभी हुई नहीं, ये कैसे। तो अल्लाह ने नुस्खा बता दिया कि जब लोग पूछें फ़ैम्मा तरैन्ना मिनल बशर अहदा, तुम किसी बच्चे को, किसी मर्द को, किसी इंसान को देखो तो कह दो, उसके पूछने से पहले कह दो, इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमा, मैंने रोज़ा रख लिया है लिहाजा मैं गुफ्तगू नहीं कर सकती। बहरहाल कौम में आई, लोगों ने कहा मरियम ये क्या हो गया, कोई जवाब देने के बजाय बच्चे की तरफ इशारा कर दिया। तो उन्होंने कहा कई फनुकल्लिमु मन काला फिल महदि सबिया, हम इससे कैसे बात कर सकते हैं जो अभी गहवारे और गोद में है। वो ये कह ही रहे थे कि ईसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े इन्नी अब्दुल्लाह अतानी अल किताब व जालनी नबिया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझे किताब अता की गई है, मुझे नबी बना दिया गया है, व जालनी मुबारकन अइनमा कुंतु व औसानी बिस्सलाति व ज़कात, और मुझे बाबरकत बना दिया गया है, मैं जहाँ कहीं भी रहूँ, और मुझे सलात और ज़कात का हुक्म दिया गया है, और मुझे हुक्म दिया गया कि मैं अपनी वालिदा का फरमा बरदार रहूँ, व बर्रम बि वालिदती व लम यजअलनी जब्बारन शकिया, मैं अपनी वालिदा का फरमा बरदार रहूँ और मुझे सरकश और जाबिर नहीं बनाया गया। और ईसा अलैहिस्सलाम की यही तारीख है, नसारा मर्दूद हैं जो ये कहते हैं कि ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्नुल्लाह, ईसा अल्लाह के बेटे हैं, और वो इंतहाई गलती पर मुब्तला हैं, अपने इसी कौल की वजह से वो जहन्नुम के, जहन्नम के सजावार हैं। जैसे यहूद ये कहते हैं कि उज़ैर इब्नुल्लाह अपने इस कौल की वजह से वो जहन्नम के सजावार, ऐसे ही नसारा ये कहने की वजह से कि मसीहा इब्नुल्लाह, मसीह इब्नुल्लाह, ईसा इब्नुल्लाह, ये कहने की वजह से वो जहन्नम के सजावार हैं। कुल कहानी यही थी। ये सूरह कब नाजिल हुई, जब मुसलमान सन 5 नबवी में हबशा की तरफ हिजरत करके गए, मक्का मुकर्रमा में उन पर अरसे ज़िंदगी तंग कर दी गई, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरे से ये हबशा की तरफ हिजरत करके गए, सन 5 में गए, और फिर उसके बाद सन 6 या सन 7 में गए, ज़्यादा लोग गए, 82 मर्द और 18 औरतें गईं। तो उस वक्त इन कुरैशियों ने वहाँ कोशिश की कि वहाँ कुछ आगे पीछे लगाएं, लेकिन इनकी दाल नहीं गली, और नजाशी ने
جب اسلام کی تعلیمات سنی تو مطمئن ہو گیا. دوسرے دن پھر جا کر کے لگا دیا, ارے یہ لوگ تو عیسیٰ کے بارے میں بلے بڑا غلط عقیدہ رکھتے ہیں, تو گستاخ رسول ہیں. جیسے آج ہمارے یہاں امت مسلمہ کی ایک بڑی جماعت ہم لوگوں کو گستاخ رسول سمجھتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم رسول اللہ علیہ وسلم کو نور نہیں مانتے, اس لیے کہ ہم رسول اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب نہیں مانتے, اس لیے کہ ہم رسول اللہ علیہ وسلم کو حاضر و ناظر نہیں مانتے, اس لیے کہ ہم رسول اللہ علیہ وسلم کو نفع و نقصان کا مالک نہیں مانتے. جیسے وہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو الوہیت کے درجے پر پہنچا رہے ہیں, ایسے ہمارے یہاں بھی بہت سارے لوگ ہیں جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر الوہیت پر کلی طور پہ نہیں پہنچا رہے ہیں تو کہتے ہیں کہ صاحب آپ کو اللہ تعالیٰ نے کچھ اختیارات دے دیے ہیں, آپ کو اختیارات دے دیے ہیں. وہی جو مستوی عرش تھا خدا بن کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ بن کر, نعوذ باللہ من ذالک. یہاں بھی یہی بات ہوتی ہے. تو جیسے ہمیں گستاخ رسول کہا جاتا ہے, ایسے ہمارے اولین صحابہ کرام کو بھی گستاخ کہا گیا. کہا رہی یہ تو عیسیٰ کے گستاخ ہیں علیہ الصلاۃ والسلام. دوسرے دن نجاشی نے پھر بلایا, چنانچہ جعفر طیار نے جب یہ سورہ تلاوت کی تو اس دربار میں کوئی ایسی آنکھ نہیں تھی جو نم نہ ہو, جو رو نہ رہی ہو, آنسو نہ گر رہے ہوں لوگوں کو. اس وقت یہ سورتیں نازل ہوئیں تو اس میں عیسیٰ علیہ السلام, اور اس کے بعد پھر نجاشی نے بھگا دیا بے عزت کر کے ان کو, نکال دیا اور کہا آئندہ کبھی جرات نہیں کرنا, راندے درگاہ ہوئے وہ. تو اس دوسرے رکوع میں یہ تذکرہ ہمارے لیے عبرت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں سب کچھ ہے. وہ اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اس کے اختیار میں ہے, جس کو چاہے زمین کی بادشاہت دے دے, جس سے چاہے چھین لے, جس کو چاہے عزت کی بلندیوں پر پہنچا دے, جس کو چاہے ذلیل و رسوا کر دے, رات کو دن میں داخل کر دے, دن کو رات میں داخل کر دے, زندہ سے مردہ پیدا کر دے, مردہ سے زندہ پیدا کر دے, یہ اس کے اختیار میں ہے. اس لیے مسلمانوں کو مشکل حالات میں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہو, سب اللہ تعالیٰ کرے گا. جیسے یہودیوں نے کہا تھا اذا بنتا و رب کا فقاتلا انا ہاہنا قائدون, اے موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ ان عمالقہ سے لڑو, ہم یہاں آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, جب فتح کر لینا تو دروازے پہ آ کے ہمارا استقبال کرنا, ہمارے لیے ہار اور موتیاں لانا, تب ہم آئیں گے. ایسی قوم کو اللہ نے قیامت تک کے لیے جوتا مار کر کے ذلیل کر دیا. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ. جو آپ کا کام ہے وہ آپ کیجئے, جو اللہ کا کام ہے وہ اللہ کر رہا ہے. اللہ اپنا کام کر رہا ہے, آپ اپنا کام نہیں کر رہے ہو. آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہو کہ ہاں, جب بابری مسجد کا معاملہ آیا تو سنتے تھے ہم لوگ صاحب, وہ شہد کی مکھیوں نے جو ہے وہ چھتے لگا رکھے ہیں اور ابابیل کنکر جمع کیے ہوئے ہیں اور فلاں یہ کیے ہوئے ہیں اور فلاں وہ کیے ہوئے ہیں, اور جب بغداد جو ہے ہلاکو اور چنگیز خان تہو بالا کر رہے تھے تو ہمارے حضرت علامہ بخاری شریف کا درس دے رہے تھے. وہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ تھے جنہوں نے لوگوں کو جہاد پر ابھارا, وہ بخاری کا درس دینے کے لیے نہیں بیٹھے, جہاد پر ابھارا. اور وہ پہلا موقع تھا کہ تاتاریوں کو عین جالوت کے مقام پر شکست دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی قیادت میں مسلمانوں نے, اور پھر اس کے بعد تاتاری آگے نہیں بڑھ سکے, ان کو شکست پر شکست ہوتی رہی, یہاں تک کہ کچھ سالوں کے بعد انہی میں سے کچھ لوگ صالح لوگ مسلمان ہوئے اور پھر آگے چل کر کے انہوں نے سلطنت عثمانیہ قائم کی. تو آپ مسجد میں اللہ ہو اللہ ہو کا نعرہ لگاتے رہو تو ترشول آپ تک پہنچ ہی جائے گا, کوئی روک نہیں سکتا. اللہ ہو کا نعرہ بھی لگاؤ لیکن مسنون طریقے پر نعرہ لگاؤ, اور اس کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرو. اللہ یہ چاہ رہا ہے کہ دعا کے ساتھ تدبیریں, دعا کے ساتھ تکبیریں, عمل کے ساتھ تدبیریں.
खुदा के राह में भी साजो सामा की ज़रूरत है। दुआ के साथ तकबीर भी हो, वलवला हो, नारे मस्ताना हो, और अमल के साथ तदबीर हो, अल्लाह से जिक्र और अस्कार हो, ये दोनों चीज़ें मतलूब हैं। आज हम इससे पैदल होते जा रहे हैं, धीरे धीरे हम अपना काम दूसरों पे डाल दे रहे हैं। हाँ भाई नमाज़ पढ़ रहे हैं, हाँ वो इमाम साहब को रख दिया है हमने, 5,000 रुपये महीने पर, 10,000 रुपये पे इमाम साहब को रख दिया है, बस वो हम सब की तरफ से पढ़ ले रहे हैं। जब कैफियत ये हो जाएगी कौम की, तो कौम कभी फलाह याब नहीं हो सकती, वो ज़िल्लत व मस्कनत के गहरे गार में गिर कर ही रहेगी। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने तीसरे रुकू में अपने खलील का, अपने हबीब का ज़िक्र किया है, मरियम इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया है। वत्तखज़ अल्लाह इब्राहीम खलीला, अल्लाह ने इब्राहीम को अपना जिगरी दोस्त बना लिया। क्यों? इब्राहीम ने अपने ख़ानदान को छोड़ा, अपने बाप को छोड़ा, हुकूमत वक्त को चैलेंज किया, चैलेंज के नतीजे में उन्हें आग में डाला गया, उसे बर्दाश्त किया। बुढ़ापे में अल्लाह तबारक व ताला ने औलाद की नेमत से माला माल किया, हुक्म दिया कि ले जाओ ऐसी सरजमीन पे छोड़ कर के आओ जो रुए ज़मीन का महवर और मरकज़ है, और जहाँ कायनात में पहला अल्लाह की इबादत के लिए घर बनाया गया वहाँ जाकर छोड़ कर के आओ। गए, छोड़ कर चले आए। बच्चा थोड़ा सा बड़ा हुआ, कहा दोनों मिल कर के मेरा घर बनाओ, घर बनाने लगे। थोड़ा और बड़ा हुआ, दौड़ धूप के लायक हुआ, फलम्मा बलग मा हुस्साय, दौड़ धूप के लायक हुआ, कहा अब इसके गले पे छुरी फेरो, सख्त तरीन इम्तिहान। और तारीख ने ये भी पढ़ा, हम सब पढ़ते हैं, फलम्मा असलमा वतल्लहु लिलजबीन, छुरी चलाओ, लिटा दिया बच्चे को और उसके घरे उसके गले पर छुरी चला दी, उसके सीने पर पैर रख दिया और उसे ज़बह करने में कोई कसर नहीं छोड़ा, हाथ चला दिया, छुरी को अल्लाह ने हुक्म दे दिया, वो कुंद हो गई, छुरी चली नहीं, लेकिन उन्होंने छुरी चला दिया। ये सब जब कर दिया तो अल्लाह ताला ने उनको अपना खलील बना लिया। उनका जिक्र है कि उन्होंने अपने बाप को नसीहत की, हाँ वज़कुर फ़ी किताबी इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या इज़ क़ाल लिअबीही या अबती लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिरु वला युग़नी अन्का शैया, अब्बा ये मिट्टी के शेर की पूजा क्यों करते हैं? हाँ मिट्टी का शेर तो किसी लायक भी नहीं है, इसकी पूजा क्यों करते हैं? शेरावाली कहते हैं आप, ना ये आपको नफ़ा पहुँचा सकते हैं ना नुकसान पहुँचा सकते हैं। अब्बा मेरे पास इल्म आ गया है, मेरी पैरवी करिए। अब्बा मुझे डर ये है कि अगर आपने मेरी बात नहीं मानी तो आप शैतान के पुजारी हो जाएंगे और रहमान के नाफरमान हो जाएंगे, आप कहीं के नहीं रहेंगे। लेकिन जिसकी किस्मत में बदबख्ती लिख दी गई हो, शकावत लिख दी गई हो, जहन्नम लिख दिया गया हो, वो भला कम मानने वाला? कहा है इब्राहिम चुप रहा, तू मेरे माबूदों को बुरा भला कहता है, निकल इसी वक्त, अगर निकला नहीं तो पत्थर मार मार के संसार कर दूंगा। लार जुमन न कवा जुर्नी मलिया, भगा दिया। लेकिन इब्राहिम भी कैसे बुर्दबार थे, इन्ना इब्राहिमा लअवाहुन हलीम, बड़े बुर्दबार और बड़े आहुजारी करने वाले। क्या कहा? सास्तग़फिरुलक रब्बी इन्नहु काना बी हफिया, मैं आपके लिए उससे इस्तिग़फ़ार करता रहूँगा। और फलम्मा अतज़ल्लहुम मा याबुदून मिन दूनिल्लाह वहबना लहु इसहाक़ व याकूब कुल्लन जअलना नबिय्या, जब वो अलग हो गए और अल्लाह की इबादत में लगे रहे, उसकी तौहीद पर कायम रहे, तो अल्लाह ताला ने उन्हें वहबना लहु इसहाक़ व याकूब, इसहाक़ और याकूब दिया, बेटे दिए। तो ये तज़किरा है, यहाँ मकसूद ये है कि अपने मुआशरे में आप हक की दावत पहुँचाइए, तौहीद का आलम बुलंद कीजिए, अपने क़राबत दारों को सही बात बताइए, और अगर वो आपसे बदतमीज़ी का मुआमला करें तो आप सब्र कीजिए और उनसे अलग हो जाइए, लेकिन अपना अमल आप करिए। तीसरे रुकू में अल्लाह तबारक व ताला ने ये बयान करके हमें ये नसीहत दी। और उसके बाद फिर अल्लाह तबारक व ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है, वज़कुर फ़ी किताबी मूसा इन्नहु काना मुखलसन व काना रसूलन नबिय्या व नादैनाहु मिन जानिबित तूर अल-अयमन व क़र्रबनाहु नजिय्या, हमने मूसा को तूर के जो है दाएँ जानिब बुलाया, तूर
एक तो ये कि पहाड़ का नाम हो, एक ये कि जिस पे सब्जा वगैरह उग जाए उसको तूर कहते हैं। हाँ, वना देना मिन जानिब तूर अल-अयमन वकर्रमना नजिया, हमने उनसे सरगोशी की। वो आग लेने गए थे, देखिए क्या है, आग लेने गए, अपनी बीवी से कहा था कि इन्नी आनस्तु नार लअली आतीकुम मिनहा बिक़बसिन औ अजिदु अलन नार हुदा, तुम यहाँ ठहरो, वहाँ कुछ रोशनी नज़र आ रही है, जा रहा हूँ कुछ एक दो शोला ले आऊँ, और अगर कुछ नहीं मिला तो वहाँ आग जब है तो कोई ना कोई वहाँ मौजूद होगा, उससे हमें रहनुमाई मिल जाएगी, कोई कायद होगा, अजिदु अलन नार हुदा, वहाँ पर कोई रहनुमाई करने वाला होगा, वो हमें बताएगा। और फलम्मा जाह नूदिया, फलम्मा अता नूदिया या मूसा, जब वो वहाँ आए तो पुकारा गया, ए मूसा इन्नी अनल्लाह फ़खला अना अलैक इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुआ, आप मुबारक वादी में हैं, अपने जूते निकाल दीजिए, और करीब हो गए, और अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें नबुव्वत से सरफराज किया। और यही नहीं, दुनिया में सबसे बड़ा एहसान अगर किसी ने अपने भाई पे किया होगा तो वो कौन, मूसा हैं, जिन्होंने अपने भाई पे एहसान किया। अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह तू हुक्म दे रहा है कि फिरौन के पास जाओ, और फिरौन बड़ा जालिम जाबिर सरकश है, और अपनी बेबिसाती का आलम यह है कि मेरी ज़बान में लुकनत है, मैं खुलकर कोई बात कह नहीं पा रहा हूँ, और हारून मुझसे ज़्यादा फसीहुल लिसान है, तो अल्लाह वजअली वज़ीरम मिन अहली, मेरे अहल से एक वज़ीर बना दे, मददगार बना दे, और हारून आखी, हारून ही को मददगार बना दे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ सुन ली और उनको मददगार बना दिया, उनको भी नबी बना दिया। तो काबील से बड़ा जालिम अपने भाई के हक़ में कोई नहीं गुज़रा, और मूसा से बड़ा अपने भाई के हक़ में मेहरबान कोई नहीं गुज़रा। इन दोनों का तذکرہ है, फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है, वस्कुर फ़िल किताब इस्माईल इन्नहु काना सादिक़ल वाद, वादा किया अब्बा से, या अबति फ़अल मा तूमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, अल्लाह अब्बा आप कर गुज़रिए वो सब वो बात जिसका आपको हुक्म दिया गया है, आप इंशाअल्लाह मुझे फरमा बरदारों में पाएंगे, मैं कभी आपसे रूगरदानी नहीं करूँगा। इन्नहु काना सादिक़ल वाद वकान रसूल नबिया, वो रसूल भी थे और नबी भी थे। रसूल कहते हैं जिसे कोई नई शरीयत मिली हो, और नबी जो है साबिका शरीयत की दावत व तबलीग और उसके इह्या के लिए है। साबिका शरीयत मिट गई थी, नबी आए उस साबिका शरीयत के अलामात आसार और निशानात को उजागर किए, ये नबी हैं। और रसूल जिन्हें नई शरीयत दी गई, यही सही तारीफ़ है, वरना एक तारीफ़ ये की गई कि रसूल वो है जिसे तबलीग का हुक्म दिया गया हो, और नबी वो है जिसे तबलीग का हुक्म ना दिया गया हो, ये कैसे मुमकिन है। जब नबी को इल्म हो गया तो इल्म हो जाने के बाद ये कैसे, जब हम आम लोगों को ये कह दिया गया बल्लिगू अन्नी वलो आया, हाँ उदो इला सबील रब्बी कबिल हिकमत वल मौइज़तिल हसना, तो ये कैसे मुमकिन है कि नबी के पास इल्म हो और उसे तबलीग का हुक्म ना दिया गया हो। इसलिए सही बात वही है कि जिसको नई शरीयत मिली वो रसूल, और जो साबिका शरीयत के इह्या के लिए आया वो नबी। तो कहा गया ये नबी थे, वकान यामुरु अहलहु बिस्सलात व ज़कात, ये अपने अहल को सलात और ज़कात का हुक्म दे देते। मालूम हुआ कि सलात पहले से फ़र्ज़ चली आ रही है, सुबह शाम में दो दो रकातें पढ़ी जाती थी, ऐसी ज़कात का भी हुक्म था साबिका शरीयतों में। वकान इंद रब्बिही मर्ज़िया, रब के पास उनकी मर्ज़ी थी और रब के वो पसंदीदा थे वो। और फिर ज़करिया इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ, वज़कुर फ़िल किताब इदरीस इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिया व रफ़अनाहु मकानन आलिया, वो सच्चे नबी थे इदरीस अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने उनको आसमान पर उठा लिया। और फिर ये कहा गया कि ये अल्लाह के बंदे हैं जिनका तज़किरा हुआ है, हाँ, और बनी एक मिनट जी, यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम नाजिल किया अंबिया में से, आदम की ज़ुर्रियत से, और उन लोगों में से जिन्हें हमने नूह के साथ उठाया नहीं नूह की ज़ुर्रियत से, और इब्राहिम इसराइल की ज़ुर्रियत से, और जिन्हें हमने हिदायत दी जिन्हें चुन लिया, उनकी खसूसियत क्या है। हाफिज़ साहब जब ये पढ़ा रहे थे तो बहरहाल हम सब बशर हैं, हमसे भूल चूक होती है, कोई बड़ी बात नहीं है, इसमें कोई आयब की बात नहीं है, इत्तेफाक है कि भूल गए। यहाँ कह नहीं सके कि पहली रकात में सजदा है, इसलिए उन्होंने सजदा नहीं किया कि अगर मैं सजदा करता हूँ तो यहाँ तो मर्द लोग जान जाएंगे, औरतों का क्या होगा, इसलिए उन्होंने इज्तिहाद किया, भाई मुज्तहिद है माशाल्लाह, अल्लाह इनको इज्तिहाद की तौफीक दे।
अच्छी खुशी की चीज़ हुई, अगर वो सजदा कर लेते तो नीचे मामला ख़राब हो जाता। बहरहाल अब आप लोग सबने सुना है, अपने अपने तौर पे सजदा कर लीजिएगा। सजदा फ़र्ज़ नहीं है, अलबत्त सजदे तिलावत फ़र्ज़ नहीं है, अलबत्ता सुन्नत मुअक्कदा है। कुछ लोगों ने इसे फ़र्ज़ कहा है, लेकिन सही बात यह है कि सुन्नत है और सजदा कर लेना चाहिए, अब बाद में कर लीजिएगा। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो ज़ालिम हैं, फ़खलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़, फिर उनके बाद कुछ जानशीन पैदा हुए जिन्होंने नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी की, सलात को ज़ाय किया, अज़ाउ सलात व तबो शहवात, सलात को ज़ाय किया और ख्वाहिशात की पैरवी करते रहे, फसौफ यलक़ौन ग़य्या, अन करीब वो गई में, जहन्नम का एक तबका है, उसमें डाल दिए जाएंगे। इल्ला मन ताबा, हाँ वो लोग जो बेनमाजी थे, बेज़कती थे, गुनाह करते रहते थे, शिर्क करते रहते थे, बिदात करते रहते थे, लेकिन अल्लाह की रहमत ने उन्हें छू लिया, अल्लाह की रहमत उन्हें शामिल हाल हो गई, फिर क्या हुआ, इल्ला मन ताब, उन्होंने तौबा कर ली, ईमान ले आए, अमले सवाले का एहतमाम किया, फ़ौलाइका यदखुलून अलजन्ना, ये वो लोग हैं जो जन्नत में दाखिल होंगे, वला युज़लमून शैया, और उन पर ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। और जन्नत भी कौन सी, जन्नत आदन अल्लती वअदर रहमान इबादहु, जन्नत आदन जो आला जन्नत है, उसमें जन्नत आदन ही में अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा। तो जन्नत आदन में जिसका अल्लाह ताला ने अपने बंदों से वादा किया है गैब के साथ, हम में से किसी ने भी नहीं देखा है जन्नत, सहाबे किराम से लेकर अब तक किसी ने नहीं देखा, लेकिन हमने यकीन किया है कि अल्लाह जो फरमा रहा है सच है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबर दी है सच है, हमारा यकीन है। इन्नहु काना वअदुहु मातिया, अल्लाह का ये ऐसा वादा है जो होकर रहने वाला है, बिल्कुल मिलेगा। जन्नत की खसूसियत क्या बताई गई, ला यस्मऊना फीहा लगवन इल्ला सलामा, वहाँ कोई लगो बात नहीं सुनेंगे, हेलो हाय नहीं सुनेंगे, वहाँ बकवास नहीं होगी जन्नत में, सिर्फ सलामन सलामा, इल्ला कीलन सलामन सलामा, हर कोई सलाम करेगा। क्या ज़बरदस्त मंजर होगा उस वक्त। और अजीब देखिए, कोई चीज़ पसंद आएगी तो वो जब कहेंगे वाखिरु दावाहुम अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो जब वो कहेंगे अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो चीज़ उनको मिल जाएगी। हाँ, जब वो अल्लाह से तमन्ना करेंगे वो चीज़ आ जाएगी, उसे खाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे, उसका शुक्र अदा हो जाएगा जी। और वलहुम रिज़्क़ुहुम फ़ीहा बुकरतन वअशिया, उनके लिए रोज़ी मिलेगी, सुबह शाम रोज़ी होगी, उन्हें फल मिलेंगे, देखने में ऐसे लगेंगे, वो कहेंगे कि साहब ये तो हम पहले दिए गए थे यकसा फल, लेकिन जब खाएंगे तो उसका जायका अलग अलग होगा, देखने में यकसा हैं लेकिन उसका जायका अलग अलग होगा। तिलकल जन्नतुल्लती नूरिथु मिन इबादिना मन काना तकिया, सुनो मेरी माओ और बहनों, तिलकल जन्नतुल्लती नूरिथु मिन इबादिना, ये वो जन्नत है कि वारिस बना देते हैं अपने बंदों में, जिसे हम चाहते हैं, जो मुत्तकी होता है उसे वारिस बना देते हैं, जो अल्लाह का तकवा इख्तियार करता है, जो अल्लाह ताला के अवामिर पर अमल करता है, जो अल्लाह ताला के नवाही से इज्तनाब करता है, जो अल्लाह ताला की ज़ाते आलिया पर ईमान रखता है, जो उसके भेजे हुए रसूलों पर, उसकी उतारी हुई किताबों पर, तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर, फरिश्तों पर, यौम आखिरत पर ईमान रखता है, और अपनी दुनिया को बच बचा कर गुजारता है, बच बचा कर गुजारता है, किससे, गुनाहों से, मासी से बचा करके गुजारता है, अल्लाह फरमाते हैं नूरिसु मिन इबादिना, हम वारिस बना देते हैं अपने बंदों में से किनको, मन काना तकिया, जो मुत्तकी होते हैं उनको हम वारिस बना देते हैं। वमा नतनज़्ज़ल इल्ला बिअम्र रब्बिक, और हम नाजिल नहीं होते हैं मगर अपने रब के हुक्म से, लहू मा बैना अयदीना वमा खल्फना, अल्लाह ही के लिए है वो सब कुछ जो हमारे आगे है और हमारे पीछे है, वमा बैना ज़ालिक, और जो हमारे दरमियान है, वमा काना रब्बुका नसिया, और हमारा रब भूला नहीं है, रब समावाती वल अर्ज, जो ज़मीन व आसमान का रब है और जो उसके दरमियान का रब है। लिहाजा ऐ इंसानों, ऐ बुज़ुर्गों, ऐ जवानों, ऐ बच्चों, ऐ मर्दों, ऐ औरतों, माओ और बहनों, क्या फरमाया, फ़अबुदहू, सिर्फ उसी की इबादत करो, अल्लाह के रसूल को हुक्म हुआ ये, फ़अबुदहू, अल्लाह के रसूल को हुक्म रहा है, उसी की इबादत कीजिए, वस्तबिर, और उसी के लिए सब्र कीजिए, अगर अजियतें और बलाएँ और परेशानियाँ हैं, अल्लाह के रसूल को हुक्म दे करके उम्मत के हर हर फर्द को ये हुक्म दिया जा रहा है, वस्तबिर ले इबादत ही, उसकी इबादत के लिए जमे रहिए, और अजियत पहुँचे तो सब्र करिए। हल तअलमु लहू समिया,
क्या उसके लिए कोई और मुकाबिल पाते हो? नहीं पाते। बहरहाल ये कुछ आयात का सरसरी तर्जमा और दर्स आपकी खिदमत में पेश किया गया, और इनसे हमें क्या नसीहत मिलती है, क्या दुरूस और इबार हैं, ये असल हैं। और इसे पहुंचाने में हमने पूरी पूरी कोशिश की है कि ज़करिया अलैहिस्सलाम से हमें क्या सबक मिलता है, मरियम अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम से क्या सबक मिलता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हमें क्या सबक मिलता है, मूसा, हारून, इस्माइल और इदरीस अलैहिमुस्सलावात व तस्लीम की ज़िंदगी से हमें क्या सबक मिलता है, और फिर हमें कैसा होना चाहिए, हमसे गलती हो जाए तो हमें कैसे तौबा व इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, और अल्लाह ने हमारे लिए क्या बशारतें रखी हैं, जन्नत आदन में क्या कुछ तैयार कर रखा है, और आखिरी पैगाम ये दिया गया कि अल्लाह ताला की इबादत के लिए यकसू हो जाइए, मजबूती से जमे रहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे, इन आयात के पैगाम को दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला कुरान पाक को हमारे दिलों का नूर, हमारी आँखों का सुरूर बना दे, और अल्लाह ताला हम सब से राज़ी हो जाए। اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وبصري وجلاء حزني وذهاب همي। देखिए एक सवाल है, सवाल ये है, बैंक से कर्ज लेने वाले की दावत कबूल कर सकते क्या, उनका तोहफ़ा कुरान मजीद पढ़ सकते क्या, कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें। देखिए अगर किसी का मुकम्मल कारोबार उसी से है, मुकम्मल कारोबार बैंक ही से है, उसका अपना उससे पहले से कुछ नहीं, सारा सब कुछ बैंक से ही है, तो बहरहाल ऐसे शख्स के यहाँ दावत कबूल करने से बचना चाहिए। कोई शख्स है जो पहले से उसका अपना कारोबार है हलाल कमाई से, उसने बैंक से भी ले लिया, तो अब हम टोह में पड़ने जाएं कि ये दावत किस पैसे से उसने किया है, पहले के कारोबार से या इससे किया है, हमें तजस्सुस में पढ़ने का हुक्म नहीं दिया गया है, लेकिन एहतियात का तकाजा ये है कि बचा जाए। और अगर उसका पूरा कारोबार सूदी कारोबार है, बैंक से है, तो बहरहाल फिर कोई गुंजाइश नहीं, बचना चाहिए। रही बात इसकी कि उसने कुरान पाक मस्जिद में रखवा दिया है, अब उस मस्जिद उस कुरान पाक को आप पढ़ सकते कि नहीं, कुरान पाक को पढ़ने में कोई हर्ज नहीं, आप कुरान पाक पढ़ सकते हैं, उसने जो रखवाया है उसको इसका कोई सवाब नहीं मिलेगा, उसको गुनाह होगा, लेकिन वो अल्लाह का कलाम है, आप पढ़ रहे हैं तो आप पढ़िए, उससे कोई नहीं रोक सकता आपको, आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, पढ़ना चाहिए। लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमें अपने आप को बैंक के लोन से बचाना चाहिए, हमें अल्लाह की दी हुई नियामत पर इक्तफा करनी चाहिए, हमें जो है कनाअत पसंदी का मुजाहरा करनी चाहिए, कनाअत पसंदी का मुजाहरा करना चाहिए। अल्लाह ताला जो दे रहा है उसे लो और मेहनत करो, उसे लो और मेहनत करो, ऐसा नहीं कि हाथ पर हाथ धरे बैठे रहो, मेहनत करो, तगोदो करो, कोशिश करो, और अल्लाह ताला उसमें बरकत देगा। लेकिन ऐसे काम ना करिए जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो, ऐसे काम ना करिए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के ख़िलाफ़ हो, ऐसे काम ना करिए जो इस्लामी मिजाज, इस्लामी माश और इस्लामी तौर तरीक़े के ख़िलाफ़ हो। अल्लाह ताला हमारे भाइयों को, जो भाई हमारे इस तरह से मुलव्वस हैं, अल्लाह ताला जल्द ही उन्हें बैंकों के कर्ज से नजात दे दे, अल्लाह ताला उनकी तबीयतों में कनात पसंदी पैदा फरमा दे, अल्लाह ताला उन्हें हलाल रिस्क के दरवाज़े उनके लिए खोल दे, खूब ज़्यादा ज़्यादा हलाल रिस्क के दरवाज़े खोल दे, दरवाज़ा अगर 5 फीट का है तो उनके लिए 50 फीट के दरवाज़े खोल दे, हलाल दरवाज़े, और हराम रिस्क के दरवाज़े उनके लिए बंद कर दे। अल्लाह ताला उनको जायज़ रिस्क तलाश करने की तौफीक अता फरमाए, हलाल रिस्क से दामन उलझाने की तौफीक दे, और हराम रिस्क से बचने की तौफीक अता फरमाए। कोई भी हो अपना मुसलमान भाई, उसके लिए हम सब मिलके दुआ करें, चे जाए कि हम उसका ये मामला इधर उधर बयान करें, बेहतर ये है कि खामोशी से कभी उसको समझाएं, और नहीं तो रात की तारीकी में अपने उस भाई के लिए मोहब्बत से, दर्द से दुआ करें कि अल्लाह ताला उसको इस बुरे अमल से बचा ले,
इस हराम की कमाई से बचा ले। अल्लाह ताला हम सबको दीन पर साबित कदम रखे और दुनिया की चकाचौंध तरक्की से बचाए। अपने रसूल को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, सूरह काफ में है, आप लोग दुआ करिए मैं हाफिज़ हो जाऊँ। गरचे मैं कुरान पढ़ता रहता हूँ लेकिन हाफिज़ नहीं हूँ, बहुत एहसास होता है, बड़ी महरूमी होती है। दिल से एक मरतबा दुआ कर दीजिए, रात की तन्हाई में अल्लाह मुझे हाफिज़ बना दे। वो एक बड़ी नेमत है, हाफिज़ जब पढ़ता है और तकरीरें करे तो फिर वो आए थे वला ता दो आइना कान हम तुरी दुजी नतल हयात दुनिया वला तो ते मना कल ना कल बहु आंदिक ना व तबा हवा व खाना अमरू फ्रोता हुक्म हुआ कि आप मिस्किनों के साथ रहिए। इसीलिए अल्लाह के रसूल कहते हैं कि मुझे मिस्किनों में तलाश करो, और ये कहा गया कि अपनी निगाह दुनिया की तरक्कियों की तरफ ना उठाओ। इसका मतलब ये नहीं है कि सबसे निचले दर्जे में रहो, नहीं। मुसलमानों से ज़्यादा एडवांस कौन था भाई उस वक्त? अब्दुर्रहमान इब्न औफ, साद इब्न अबी वक्कास और ऐसे न जाने कितने करोड़पति अरबपति थे। इस्लाम ने इससे नहीं रोका। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अगर मेरे पास उहद पहाड़ के बराबर सोना हो तो मेरे पास तीन दिन तक नहीं रह सकता। लोग ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लम के लिए फ़ख्र फाका था और गुरबत थी, आपके पास नहीं था। पढ़ते ही नहीं है रसूलुल्लाह सल्लम की सीरत, क्या नहीं था, सब कुछ था, लेकिन आप अल्लाह के रास्ते में खर्च कर देते थे। असर पढ़ा के और एक बैग सबकी गर्दनें फलांगते हुए निकल गए और फिर लौट कर आए, लोग हैरत से देख रहे थे आपको, तो आपने कहा असल मेरे घर में सोने का एक डला रखा हुआ था, ढेर रखा हुआ था, मुझे ये बात नापसंद हुई कि शाम हो जाए और वो मेरे घर में रखा रह जाए, इसलिए मैं गया और बता दिया फला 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 को तकसीम कर दो। तो आपके पास था, होने के बावजूद आपने गुर्बत इख्तियार कर रखी थी, ऐसा नहीं था कि आपके पास नहीं। तो ये कोई आयब की बात नहीं है कि मुसलमान दुनियावी तरक्की से बहरावर हो, बिल्कुल आगे आगे जाए उस पर। आज भी बहुत सारे मुसलमान, आज भी दुनिया का सबसे बड़ा वक्फ जो है ना वो अर्राजही का है, सबसे बड़ा वक्फ सऊदी अरब में। 2 लाख दरख्त हैं उसके, खजूर के 2 लाख दरख्त। एक छोटे से घर में से उसने कारोबार शुरू किया था और अल्लाह ताला ने उसके कारोबार में इतनी बरकत दी, उसने जो वक्फ किया 2 लाख खजूर के दरख्त हैं। पूरे हरम शरीफ में जो इफ्तारी होती है और सऊदी अरब वगैरह में और हिंदुस्तान वगैरह में भेजता है वो आदमी। तो आदमी तरक्की करे लेकिन जायज़ तरीके से। अल्लाह ताला हम सबको रिज़्क़ हलाल अता फ़रमाए। अल्लाहुम्म इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ियान व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीयिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।